ज्ञान अवधति अरु ज्ञान घन सदगुरु शंकर रूप नमो नमो भुवारी सकल सपूजन भो। देशवासियों को हार्दिक नमन। संस्कृत में एक श्लोक आया है, धर्मस्य त्वरिता गति। धर्म का गति बड़ा तेज होता है, वह किसी भी सूरत से धूमिल नहीं होता है। क्षण भर के लिए आप उसको अत्र तत्र भटकाने का कुचेष्टा करेंगे, लेकिन वह अटल सत्य है। धर्म का ही विजय होगा, उसका गति अवरोध नहीं होगा। एक लघु कथा के माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ। एक राजा ने अपने राज दरबार में यह घोषणा किया कि स्वर्ग और नरक का बहुत जो है संत मत में यह प्रचार करते हैं। सत्संग में हमेशा स्वर्ग और नरक की जो है बात आता है, तो क्या कोई स्वर्ग और नरक दिखा सकते हैं? अगर जो दिखा देंगे उसको हम 1 लाख रुपया इनाम देंगे। राजा ने इस बात को घोषणा किया भरे राज दरबार में। तो मंत्री ने कहा, हुजूर ठीक है, हम स्वर्ग नरक दिखा दें। क्योंकि ठीक है, दिखाइए। तो दूसरे दिन मंत्री चला गया। दूसरे दिन जो है एक काली कुलटी बूढ़ी स्त्री को, बूढ़ी महिला को लेकर के और खूबसूरती जवान स्त्री को साथ में, दोनों को साथ में लेकर के आए राज दरबार में, वही मंत्री ने। और राजा साहब को कहा कि राजन, देख लिया जाए, स्वर्ग नरक का आगमन हो गया है राज दरबार में। क्योंकि कहाँ है, हमको तो दिखाने पड़ता है। क्योंकि है, देखिए ना, गौर से देखेंगे तब। क्योंकि कहाँ दिखाइए, क्योंकि यही स्वर्ग है जो बूढ़ी महिला की तरफ, जो है इंगित करके, इशारा कर करके मंत्री ने बताया कि यह स्वर्ग है। जो काली कुलेटी थी, वृद्ध महिला हो गई थी। का कैसे, ये तो वृद्ध महिला है तो स्वर्ग कैसे है? क्योंकि हुजूर ये जो है ना, यह बेटा बेटी, नाती पोता पोती, यह जो है परिवार का जो है भरण पोषण बड़ा कड़ा मेहनत से, कड़ा परिश्रम कर करके, खेती कर करके इसने बाल बच्चा का पालन पोषण किया। और बेटा बेटी, नाती पोता सब भर गया। इसका जो है परिवार का आबाद किया, अर्थात परिवार का पोषण करके बढ़ाया और सही संस्कार दिया। अपने ममता, प्यार और मेहनत, बड़ा लगनशील होकर करके सही शिक्षा और संस्कार दिया और पालन पोषण करके एक बड़ा परिवार बनाया, जो कि आपके ये राज्य की है महिला। इसलिए यह अब मरेगी भी तो अपना परिवार को छोड़ के जाएगी। यह स्वर्ग का मार्ग बना लिया, अपना सही रास्ते से चल कर करके ये जिंदगी भर अपना जीविकोपार्जन के साथ साथ परिवार का भरण पोषण किया। इसमें सभी लक्षण स्वर्ग गुला है। अतः इसको आप स्वर्ग कहने में, मानने में आपको किसी प्रकार का कठिनाई नहीं होनी चाहिए। करके और नरक कहा कि ये जो खूबसूरती वैश्या थी, उसी की तरफ अंगित इशारा करके बोले कि यह नरक है। ये कितना घर को बर्बाद कर दिया, कितना स्त्री को ये पति से विरक्त कर दिया, बच्चा अनाथ हो गया, घर कितना ये बर्बाद किया और कर रही है। पथभ्रष्ट, अर्थात पथभ्रष्ट कर रही है। सज्जन को ये दुर्जन में परिणत कर देती है, जिसका मनोभाव गंदा कर रही है, यह गंदा फैला रही है, जिसके कारण से बुराई राज्य में फैलते जा रहा है।
अतः ये सभी लक्षण इसका नरक वाला है और नरक वाला कार्य भी करती है। सबको सज्जन को पथ भ्रष्ट करने में यह इसकी सबसे बड़ी लंबाहत है। अतः यह कभी किसी का सुख ने अपने स्वार्थ के सन्निहित जो है किसी का घर उजड़े या परिवार बिछड़े, इससे इसको कोई मतलब नहीं है। यह अपना स्वार्थ सन्निहित करने के लिए पथ भ्रष्ट कर रही है, राज्य को बर्बाद कर रही है। यह आवाज़ नहीं कर रही है, बर्बाद कर रही है। अतः यह नरक है। जीते जी इन नरक इसको कहा जाए। कहा धन्यवाद। राजा बड़ा प्रसन्न हुआ, मंत्री को इनाम दिया। विवाह अच्छी बात है, क्योंकि यही जो है ना स्वर्ग है और यही नरक है। कहने का तात्पर्य है जो शांति और सुख और समृद्धि प्राप्त कर ले जीते जी, सही संस्कार, सही शिक्षा, सदाचार, सद्व्यवहार, सद्बुद्धि, सद्ज्ञान और सही संस्कार दे, वही तो देश का तरक्की करेगा। और जो दुर्बुद्धि दे दे, दुराचार करे, अनाचार करे, बेविचार करे, वही तो नरक का द्वार है। इसलिए सदाचार और सद्बुद्धि, संस्कार, सद्व्यवहार और सद्बुद्धि सदैव बनाए रखें, कुसंगति से बचें, तभी आपको सुख समृद्धि प्राप्त होगी। अभी चंद पाखंडी जो क्या करता है, षड्यंत्र करके धन संचय करने के लिए ही सारी अपनी छल कपट परपंच वाला बुद्धि लगा कर करके सीधे साधे भोले भाले का गाढ़ी मेहनत का कमाई ठगने का कार्य कर रहा है, और जिससे कि समय, स्वास्थ्य और संपत्ति तीनों का नाश होते जा रहा है। अतः इससे हमारी भारत के नागरिकों का जो है दुर्गति बड़ी अभी स्वास्थ्य के दृष्टि से बड़ा दयनीय है। अर्थात स्वस्थवान और निरोगवान रहने के लिए मैं आयुर्वेद का भस्म प्रकरण और जड़ी बूटी प्रकरण से मैं आपका ज्ञान से सेवा कर रहा हूँ। आप इसको सुने और यह औषधि को बना करके अमल करें, जो निरोग रहें, यही हमारी हार्दिक इच्छा है। देखिए इसमें दिया है बृहद मेथी मोदक। इस दवाई को बनाने का तरीका मैं बता देता हूँ। त्रिफला चूर्ण, जिसको कहते हैं हरा बहरा अमला, इसको त्रिफला चूर्ण कहता है। धनिया, नागर मोथा, सौंठ, मरीच, पीपल और जायफल, सिंधा नमक, काकड़ा, सिंगी, जीरा, काला जीरा, पोकर, मूल, अजवाइन, नाग केसर, तेजपात, तालिस पत्र, अबरिया संचर, नमक, जायफल, दालचीनी, इलायची, जावित्री, कपूर, लौंग, सोया, मुरामाशी, मुलेठी, पदनाख, चब्बे, सौंफ और देवदारू, इन सभी औषधियों को समान भाग लेकर बारीक चूर्ण कर लेवें। फिर समस्त चूर्ण के बराबर मेथी का चूर्ण और मेथी के चूर्ण सहित एवं चूर्ण के समान या मिश्री एवं यथोचित परिणाम से घृत और शहद मिला कर करके लड्डू बना लेवें। इस मोदक को नित्य प्रातः काल तथा दोषा अनुसार उचित अनुपान साथ सेवन करने से सब प्रकार के मंदाग्नि किसको कहता है? जिसका अग्नि मंद हो गया, भूख बैठ गया, भूखे नहीं लगता है, जो जबरदस्ती खैबो करता है तो गीला मल निकल जाता है बिना पचे हुए, उसी को कहता है मंदाग्नि। आम दोष, पचन क्रिया में खराबी, संघरनी, खुचुर पर बराबर पैखाना होना, आँव पे चीज ले जाग गिरना, अर्श मैंने बवासीर, पिल्हा खून जो है नहीं बनना, पांडु पिलिया जिसको जॉन्डिस कहता है, 20 प्रकार के परमे में जिसको धातु पिघल कर करके गिरता है मूत्र मार्ग से, वो 20 प्रकार के उसको परमे कहा जाता है। कठिन खांसी, श्वास जिसका सांस फूलता है, दम फूलता है, बमन उल्टी बार बार उल्टी होता है, अतिसार बार बार लेटरिंग होता है, और सब प्रकार के पुराने जटिल रोग नष्ट होते हैं
यह मोदक अग्नि को अत्यंत दीपन करने वाले और विष तथा आम बात नाशक है। इस वृद्ध मेथी मोदक नामक योग को पतंजलि मुनि ने निर्माण किया है। आप प्रमाण के साथ मैं आपको बता रहा हूँ, ये भैंसा जतनावली समक्ष रख कर करके आप इसको देख सकते हैं। ये दवाएं सभी को आप सम्मिश्रित कर करके उपरोक्त विधि से मिला करके औषधि बना कर करके आप सेवन करें। यही हमारी हार्दिक इच्छा है, जो स्वस्थवान और निरोगवान आरोग्यवान आप रहेंगे। मैंने परमार्थ के भाव को ध्यान में रखते हुए निस्वार्थ भाव से यह गुप्त ज्ञान आप देशवासियों के लिए हम दान में दिया। इसको अमल करें, किसी के बहकावे में न बहकें। बहुत से अभी पाखंडी लोग जो क्या कहते हैं, सभी जो है इतना बड़ी बड़ी पूंजीपति जो है कंपनी, बड़ी बड़ी कंपनियां खोल के बैठी है। जैसे लगता है कि पूंजीपति ने हमारा शरीर को बनाया, विज्ञान और विद्वान सरकार ने ही हमारा शरीर को बनाया। सब कुछ नहीं है। इस सब जो है न धन जो है, धन संचयी है, धन लालची, धन को कमाने के लिए नाना प्रकार का यह बहका रहा है। आयुर्वेद की आलोचना करवा देता है, आलोचना करता है और अपना जो है बनी बनाई हाई एंटीबायोटिक दवा, विदेशी दवा ला करके बेच करके हमारे भोले भाले सज्जन को जो है ना गुमराह करके मस्तिष्क को पथ भ्रष्ट कर देता है, जिससे कि स्वास्थ्य गिर जाता है। रोगाग्रस्त, अल्प आयुवान, शारीरिक से दुर्बल, कमजोर और नाना प्रकार के जटिल बीमारी से प्रताड़ित हो जाता है और आधे उम्र में यहाँ से चला जाता है, अर्थात मौत को प्राप्त कर लेता है। ये हमारे देश के प्यारे सज्जनों, इस सब पाखंडियों के बहकावे में न बहकेंगे, क्योंकि इसलिए यह षड्यंत्र कर रहा है धन कमाने के लिए। अभी सेवा की इनकी भाव नहीं है, इनकी भावना है कि धन अधिक से अधिक संचय करें किसी प्रकार का। इसको जो है यह सेवा का भाव नहीं है। सेवा का भाव तो बड़ी बड़ी कंपनियां का दवाई लिख रहे हैं, अपने हाथ से दवाई बना करके नहीं दे रहे हैं। अपना स्टैंडर्ड मेंटेनेंस करने के लिए अभी क्या कर रहे हैं कि समय नहीं है, सेवा नहीं है, आडंबर ज़्यादा दिखा रहा है। क्योंकि इसलिए उसके मस्तिष्क में, हर मस्तिष्क में बैठा हुआ है कि धन ज़्यादा से ज़्यादा जमा करो, प्रतिष्ठा अपने आप बन जाएगा। लेकिन भूल जाता है कि यहाँ से कुछ लेकर के नहीं जाए हो, न जाओगे, खाली हाथ आए हो, खाली हाथ जाओगे। अतः देशवासियों से नम्र निवेदन है कि आपके प्राचीन बुद्धिजीवी आदि विद्वान वैद्यगणों ने जो ज्ञान शास्त्र में लिखा, उनको पढ़ करके समझ लें और समझ करके बना कर करके औषधि सेवन करें। आप निरोगवान, आरोग्यवान, बलवान, बहुभोजी रहेंगे। पाखंडियों से बचे। क्विक एक्शन लेने का तो लालची आप छोड़ दीजिए। कई लोभी, लंपट, लालची, तीनों से भक्ति न होए। अब भक्ति करे को सुरमा, जाति बरन कुल खोए। इनका प्रतिष्ठा लगता है, जड़ी बूटी लगती, कैसे देखता है, प्रतिष्ठा खराब हो जाएगा। प्रतिष्ठा का अर्थ भी नहीं जानता है। ऊंच नीच का भेदभाव खड़ा कर रहा है, मेरी गरीबी का भेदभाव खड़ा कर रहा है, जाति पाति का भेदभाव खड़ा कर रहा है। ये सेवा के भाव नहीं है। नेता के भांति जो है दुर्व्यवहार क्या कर रहा है कि जो है ऊंच नीच का भेदभाव खड़ा कर करके आयुर्वेद को छोटा बता रहा है, विदेशी दवाई को बड़ा बता रहा है। ये कि नाना प्रकार का साइड इफेक्ट से हमारी आयु भी कम होती चली जा रही है। पहले हमारा दादा परदादा 100 वर्ष की औसतन आयु, अभी 60 में कर रहा है। विद्वानगण बता रहे हैं कि और 50 वर्ष 30 वर्ष की भारत में औसतन आयु रह जाएगी। अतः इस पाखंडी और आडंबर और लोभी और लंपट से बच जाए, यही हमारी हार्दिक इच्छा है। विस्तृत रूप से जानकारी प्राप्त करने हेतु तो आप हमसे संपर्क करें। चिकित्सालय में आयुर्वेद से आयुर्वेद का ज्ञान प्राप्त करके आयुर्वेदिक सेवा सेवन करें। और वैद्यगणों से भी मेरा निवेदन है कि आप वैद्य बने रहें, न कि डॉक्टर बन जाए। डॉक्टर जो है ना, अभी खाली दूसरे कंपनी का दवाई लिख करके अनेक प्रकार का भटकन करवा रहा है। जहाँ जिसका हाथ गिरता है, जिसका पेट में गैस्ट्रिक है, जिसका जो है लिकोरिया है, जिसको दमा है, उसको ऑपरेशन, जिसको पीनस है नाक में जो है सर्दी से, उसको सबको ऑपरेशन लिखता है। हल्दी लगाने फिटकरी बबरची बन के तैयार। इस तरह से हमारा देश विकास में करेगा, विनाश की ओर ले जा रही है। अभी आप देखिए कि घर घर में चीनी रोग घुस गया। क्या वजह है? जवाब पूछिए।
बीपी हो रहा है और किसी जीव को नहीं हो रहा है। कोरोना, कैंसर, असाध्य और जटिल बीमारी, आयु कम, नेत्र का पावर कम, इम्यूनिटी पावर कम, और दूसरे कोई जीव को नहीं, केवल मनुष्य को ही हो रहा है। मनुष्य को ही का बहुत ज़्यादा सियाना हो गया, बहुत चतुर है। इसमें धृतई, षड्यंत्र, छलकपट, प्रपंच सभी आ गया है। धन संचय करने के लिए दिमाग खर्च करता है, अपनी बल बुद्धि विद्या सब उसी में खर्च लगा देता है। धन कैसे प्राप्त करें? जो सतोगुण में सदाचार का पालन करें, ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे, आयुर्वेद का सेवन कर, वह दीर्घ आयुवान आरोग्यवान बने रहेंगे। परमार्थ के हित के लिए मैंने ज्ञान प्रसारण करने के लिए मैं आयुर्वेदिक भस्म प्रकरण तथा जड़ी बूटी प्रकरण का ज्ञान प्रसारण कर रहे हैं। आप दूसरे पाठ में भी दूसरा रोग के बारे में देख सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर 9334704625। जिन सज्जन को संपर्क साधने का विचार हो या इलाज कराने का, आयुर्वेद के प्रति श्रद्धा आस्था हो, आप हमसे संपर्क साधें। जय भारत, जय हिंद, धन्यवाद।